हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल फ़ोन में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है तो। ठीक है, तो इस आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के मोबाइल फ़ोन में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का ये जो ब्लूटूथ होता है, अगर ब्लूटूथ आपके मोबाइल फोन का किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना तो आपके मोबाइल फोन में से साउंड की आवाज नहीं आएगी। ठीक है ना, तो आपको ये ब्लूटूथ को बंद रखना है। ठीक है, अगर आप जब इसका यूज नहीं करते तो इसको बंद रखना है। ठीक है, और दोस्तों आपको ये भी चेक करना है अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फोन को हटा के रखना है। ठीक है ना, तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक चीज और चेक करनी है, अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद रखना है। ठीक है, तो ये दो तीन सेटिंग मैंने आपको जो बताई है इनको आपको बंद रखना है। ठीक है ना, आपको इनको तभी चालू करना है जब आपको इनको जरूरत पड़ती है, अदरवाइज बाकी समय आपको बंद रखना है। क्योंकि देखिए अगर ये इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी ना तो इससे आपके फोन में से साउंड की आवाज नहीं आती है। ठीक है ना, अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ और भी प्रोसेस करने हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको ना अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर भी आपको अपडेट कर लेना है अगर अपडेट नहीं है तो। ठीक है ना, और दोस्तों ये भी आपको मैं बता दे रहा हूं कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में जो है होती है थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो आपको जो है अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो मोबाइल फोन के स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। ठीक है ना, तो इसलिए हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, ध्यान से। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते कोई भी, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। अगले पेज में आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको फोन को रीसेट करना है। ठीक है, इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन के साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है साउंड की, तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन के ना सर्विस सेंटर चले जाना है, वहां पर आपको अपना फोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।